तो क्या देखिए, सबसे पहले तो हम उनके जल्द शीघ्र स्वास्थ्य हो, इसके लिए हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। सबसे ज़्यादा महिला जो है ना, भारत में सबसे ज़्यादा महिला ही है, वो किडनी अपने पति को, अपने बेटे को, अपने पिता को देने का काम करती है। तो ये भारत जो है वो महिलाओं की वीरांगनाओं का देश है। और वहाँ रोहिणी जी जो है यही बिहार की हैं और वो भी एक वीरांगना है। अपने आप में एक उन्होंने मिसाल दिया है। और भी बहन थी, क्या कारण था उन्होंने नहीं दिया। 2 पुत्र थे। पुरुष प्रधान देश में पुत्र जो है धन संपत्ति और बाप का नाम लेते हैं, सारा शोहरत लेते हैं। लेकिन आज उन्होंने पुत्र धर्म का उन्होंने काम किया है। और हम जो कहते हैं कि पुत्री हो जाती है तो हमें रहता है कि धर्म के अनुकाल या समय के अनुकूल हम लोग कुछ निराश होते हैं, तो निराश होने की बात नहीं है। रोहिणी ने अपने आप में मिसाल दिया है। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आशीष है। आप देख रहे हैं पोस्ट बेबी। अभी हम पंचायत समिति सदस्य मुकेश चौहान जी के घर पर हैं और अभी याद आया कि लालू प्रसाद यादव जी का ये भी चर्चा हमारे साथ किए थे कि हमारे जो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री है वो अस्वस्थ हैं। तो उसी क्रम में हम आ गए हैं कि अभी किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है उनका, लालू प्रसाद यादव जी का, और बेटी ने उनका किडनी दिया है। तो क्या देखिए, सबसे पहले तो हम उनके जल्द शीघ्र स्वास्थ्य हो, इसके लिए हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। और अपने आप में एक मिसाल है, जो बेटी ने उन्होंने किडनी जो ट्रांसप्लांट की है, उन्होंने दी है किडनी, अपने आप में एक मिसाल किया। हम जो भारतवासी हैं वो पुरुष प्रधान देश है और पुरुष प्रधान देश में एक महिला ने एक पुरुष का काम किया, जो अपने आप में एक पुरुष, जो गर्व का पुरुष का मतलब ये नहीं होता है कि उसका लिंग के आधार पर, कर्म के आधार पर उसको पुरुष बोला जाता है। तो उन्होंने एक महिला होकर एक जो काम किया है वो पुरुष का काम किया है। और लोग मर्द वाली बात बोलते हैं ना गांव देहात में, तो उन्होंने एक मर्द वाली काम किया और उनको सैल्यूट है, सलाम है कि उन्होंने अपने पिता के लिए, और पिता ही नहीं, एक बीमार व्यक्ति के लिए उन्होंने जो अपने योगदान किया है वो भूलने योग्य नहीं है। पूरा देश में रोहिणी का चर्चा है कि अपने पिता को यह किडनी ट्रांसप्लांट किए हैं। तो पूरा एक बेटी का पूरा जो पहले भी दिए होंगे किडनी, अब वो भी चर्चा में आ जाएगा इसको लेकर। देखिए, ओवरऑल देखा जाता है तो कहीं न कहीं मान लिया जाए कि कोई अगर शादीशुदा है तो उसकी पत्नी ही, हम ज़्यादातर देखते हैं कि उनकी पत्नी ही किडनी ट्रांसप्लांट करती है। तो महिला का ही सबसे ज़्यादा महिला जो है ना, भारत में सबसे ज़्यादा महिला ही है, वो किडनी अपने पति को, अपने बेटे को, अपने पिता को देने का काम करती है। तो ये भारत जो है वो महिलाओं की वीरांगनाओं का देश है। और वहाँ रोहिणी जी जो है यही बिहार की हैं और वो भी एक वीरांगना है। अपने आप में एक उन्होंने मिसाल दिया है। और भी बहन थी, क्या कारण था उन्होंने नहीं दिया। 2 पुत्र थे। पुरुष प्रधान देश में पुत्र जो है धन संपत्ति और बाप का नाम लेते हैं, सारा शोहरत लेते हैं। लेकिन आज उन्होंने पुत्र धर्म का उन्होंने काम किया है। और हम जो कहते हैं कि पुत्री हो जाती है तो हमें रहता है कि धर्म के अनुकाल या समय के अनुकूल हम लोग कुछ निराश होते हैं, तो निराश होने की बात नहीं है। रोहिणी ने अपने आप में मिसाल दिया है कि एक बेटी होकर भी एक बेटा का काम कर सकती है। दोस्तों, अगर इस वीडियो को आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को वहाँ पर फॉलो कर ले। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, ताकि पूरा वीडियो आपके क्षेत्र में फैले और हम और अच्छे से आपके क्षेत्र की जो आवाज़ है उसको बुलंद कर सके। धन्यवाद।